दुनिया का सबसे खतरनाक कहे जाने वाला अमेज़न रेन फॉरेस्ट दिखने में जितना बड़ा है, उतना ही खतरनाक भी है। इस जंगल में पेड़ों की एक से बढ़कर एक प्रजातियां पाई जाती हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेज़न जंगल में करीब 16,000 पेड़ों की प्रजातियां पाई जाती हैं। इस जंगल को लंग्स ऑफ द प्लैनेट भी कहा जाता है, क्योंकि ये जंगल दुनिया को ऑक्सीजन का 20% से भी ज्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस कराता है। इसके अलावा इस जंगल में पेड़ इतने घने हैं कि सूरज की किरणें जमीन तक भी नहीं पहुंच पाती। इसी कारण दिन के समय में भी इस जंगल में गहरा अंधेरा रहता है, जो इसे और भी रहस्यमय और भयानक बनाता है।